सूरज की रोशनी एक बड़ी रंगीन कांच की खिड़की से छनकर आ रही है। राजकुमारी तालिया, प्रिंसेस तालिया, एक फीकी नीली पोशाक में एक पत्थर की बेंच पर उदास बैठी है। उसके पैरों के पास एक भूली हुई कूदने वाली रस्सी पड़ी है। वह धूल में कुछ आकृतियां बना रही है। जो बाग कभी हरे भरे थे, अब थोड़े बेतरतीब, ओवरग्रोन हो गए हैं। मेरी प्यारी तालिया, मेरी छोटी चहकती चिड़िया, तुम्हारी हंसी जो कभी राज्य की सबसे चमकदार धुन थी, अब केवल मेरी याद में गूंजती है। मेरे जाने के बाद एक खामोशी छा गई, न सिर्फ हमारे महल पर बल्कि तुम्हारे दिल पर भी। यह पिप पिप है, एक शरारती दिखने वाली परी। राजकुमारी, तुम यहाँ हो। मैं तुम्हें हर जगह ढूंढ रहा था। अभी भी मायूस हो? मेरी श्रेष्ठ परी बुद्धि ने निष्कर्ष निकाला है कि तुम्हें एक खोज की जरूरत है। तालिया बिना ऊपर देखे एक छोटी उदास मुस्कान देती है। क्या फायदा है पिप, अब कुछ भी अच्छा नहीं लगता। पापा मुश्किल से बात करते हैं, दीवारों के रंग भी फीके लग रहे हैं। बकवास। एक खोज लुमिना ब्लूम की। वह केवल सनकेन ग्लेड में खिलता है, जो चांद की ओस और प्राचीन तारों की रोशनी में नहाया हुआ है। कहते हैं उसकी पंखुड़ियां शुद्ध आनंद से चमकती है। फिर तालिया ऊपर देखती है। उसकी आंखों में दिलचस्पी की हल्की सी चमक आती ये है। लग रहे हैं। माँ इसके बारे में कहानियाँ सुनाया करती थी। वो कहती थी कि इसमें भूली हुई रोशनी का एक टुकड़ा है। बिल्कुल, एक टुकड़ा जिसकी हमें जरूरत है। चलो चले, रोमांच इंतजार कर रहा है। या यूं कहूं, मैं इंतजार कर रहा हूं और तुम साथ आ सकती हो। पिप तेजी से दूर चला जाता है और तालिया थोड़ी देर हिचकिचाने के बाद धीरे से उठ खड़ी होती है। तालिया और पिप प्राचीन झुके हुए विलो पेड़ों के झुरमुट से होकर गुजरते हैं। यहाँ की हवा में हल्की उदासी भरी हुई है। अचानक एक कर्कश आवाज उन्हें चौंका देती है। बारनबी बारनबाई, एक मोटी कदकाठी वाला लंबी सफेद दाढ़ी वाला बौना नोम एक पेड़ के पीछे से निकलता है। आवाज में वहीं रुक जाओ, छोटे अतिक्रमणकारियों। विस्परिंग विलोज में तुम्हारा क्या काम है? ये जगह फजूल फैंसी के लिए नहीं है। डरते हुए हम सनकेन ग्लेड की तलाश में हैं, श्रीमान। लूमिना ब्लूम के लिए। जब बारनबी तालिया को देखता है तो उसकी कठोर अभिव्यक्ति थोड़ी नरम पड़ जाती है। लूमिना ब्लूम, मैंने ये नाम कई चांद से नहीं सुना। तुम्हारी माँ रानी अलारा ने भी कभी इसे खोजा था। लेकिन ग्लेड, वो एक कीमत मांगता है, एक याद, एक दुख जिसे विलोज को अर्पित किया जाए। तालिया नीचे अपने हाथों की ओर देखती है। दरअसल तुम जो बोझ उठा रही हो उसका एक हिस्सा, तभी रास्ता खुलेगा। तालिया अपनी आंखें बंद कर लेती है। उसके गाल पर एक आंसू लुढ़क आता है। आंखें बंद करके फुसफुसाते हुए मुझे उनकी हंसी बहुत याद आती है। जिस तरह वो मुझे सुलाने के लिए गाना गाती थी। मैं हर रात उसे पूरी तरह याद करने की कोशिश करती हूँ, लेकिन लगता है जैसे वो फिसलती जा रही है और इससे बहुत दुख होता है। उनके आसपास के विलो पेड़ हल्की सी चमकने लगते हैं। उनके पत्ते ऐसे सरसराते हैं जैसे फुसफुसा रहे हों। उनके सामने पत्थरों का एक छिपा हुआ रास्ता खुल जाता है, जो नरम, स्वर्गीय, एथेरियल रोशनी में नहाया हुआ है। जाओ अब, छोटे से, तुम्हारा दिल सच्चा है। वह वनस्थल ग्लेड बहुत सुंदर है। प्राचीन पत्थरों पर चमकती हुई काई, बायोल्यूमिनेसेंट मॉस दमक रही है। जुगनू नाच रहे हैं। बीच में एक छोटे काईदार टीले पर लुमिना ब्लूम रखा है। यह एक नाजुक मोती जैसा फूल है, जो एक नरम गर्म रोशनी के साथ धड़क रहा है। तालिया सावधानी से उसके पास जाती है। उसकी आंखें खुली हैं। यह शानदार है। कितनी खुशी। पिप हांफता है। तालिया हाथ आगे बढ़ाती है। उसका हाथ फूल के ऊपर मंडराता है। वह एक गर्माहट महसूस करती है, एक हल्की सी गूंज। दुख होता है। ये सिर्फ खुशी नहीं है पिप, ये शांति है और थोड़ी उदासी भी, लेकिन ये ठीक लगता है। फूल की एक पंखुड़ी अलग होकर उसके हाथ में तैर जाती है। वह एक सुकून देने वाली रोशनी से चमकती है। वह मुस्कुराती है, एक सच्ची
बिना दबाव वाली मुस्कान। वह पंखुड़ी को अपने सीने से लगा लेती है। तालिया महल लौट आती है। लुमिना ब्लूम की पंखुड़ी अभी भी उसके हाथ में धीरे से चमक रही है। पापा देखिए। उसके पिता शांत राजा द साइलेंट किंग फव्वारे के पास बैठे हैं, पानी में शून्य में घूर रहे हैं। तालिया आत्मविश्वास के साथ उनके पास जाती है। वह उन्हें चमकती हुई पंखुड़ी दिखाती है। राजा ऊपर देखते हैं। उनकी आंखें पहली बार तालिया से मिलती हैं। वह केवल चमक ही नहीं बल्कि अपनी बेटी की आंखों में लौटती हुई रोशनी भी देखते हैं। वह हाथ बढ़ाकर धीरे से पंखुड़ी को छूते हैं। एक छोटी सी लगभग न के बराबर मुस्कान उनके होठों को छूती है। तालिया, मेरी प्यारी बेटी। पास की फीकी पड़ चुकी दीवारों पर हल्का सा रंग लौटता हुआ प्रतीत होता है। तालिया अपने पिता को देखती है और लंबे समय में पहली बार वह हंसती है। माँ ने मुझसे कहा था कि लुमिना ब्लूम में भूली हुई रोशनी है। मुझे लगता है कि यह उदासी को भूलने के बारे में नहीं है पापा, यह उसके भीतर रोशनी को खोजने के बारे में है। एक नरम स्पष्ट आवाज जो पूरे बाग में गूंजती है, जिससे असली फूल थोड़े और उज्जवल खिलते हुए लगते हैं। और उस पल में मेरी छोटी चहकती चिड़िया, तुम समझ गई। दुख का मतलब यह नहीं कि संगीत बंद हो जाता है, इसका मतलब सिर्फ यह है कि धुन बदल जाती है और कभी कभी थोड़ी सी रोशनी भी तुम्हें फिर से गाने में मदद कर सकती है। पिप उसके सिर के चारों ओर चक्कर लगाता है, खुशी मनाता है। दुखी होना और शोक मनाना ठीक है, लेकिन दुख में भी हमेशा रोशनी, आशा और खुशी को फिर से अपनाने की ताकत का रास्ता होता है। जिसे हमने खो दिया है उसे याद करना और सम्मान देना मुस्कुराने के नए कारण खोजने के साथ साथ मौजूद रह सकता है।